अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब लोग ठीक हैं जी। आज हमारे पास है जी होंडा CB70 2022 मॉडल। बाइक की हम मुकम्मल ट्यूनिंग करेंगे और इसका हेड का जो जैन है वो लीक हो चुका है, तो अब हम इसका हेड का जैन नया डालने लगे हैं। और अब हमने इसका हेड फ्रंट खोल लिया है जी। ये चेक करें, ये है जी इसका जैन जो लीक हो चुका है। ये जैन हम होंडा कंपनी के जैन में डालेंगे। इस लीकिंग की वजह से ये हेड के पास ये गम जमा हो चुका है, तो अब हम इस सारे हिस्से को साफ़ करेंगे अच्छी तरह। उसका जैन नया डालेंगे। बाइक का फ़िल्टर बंद हो चुका है जी, बाइक का फ़िल्टर भी नया डालेंगे हम। इसकी टाइमिंग चेन की आवाज़ आ रही थी, इसकी टाइमिंग चेन भी हम नए डालेंगे। वीडियो एंड तक देखें, इंशाल्लाह आपको बड़ा नॉलेज मिलेगा। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली जल्दी जल्दी हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों, हमने बाइक की मैग्नेट प्लेट को खोल लिया था जी। अब हम इसकी पुरानी टाइमिंग चैन और उसके रूले बाहर निकाल रहे हैं जी और आपको दिखाते हैं। ये टाइमिंग चैन इस वजह से आवाज़ करती है, अगर मोबाइल ना मिले, मोबाइल इंजन में से कम निकले तो ये टाइमिंग चैन आवाज़ करना शुरू कर देती है। ये चेक करें, ये टाइमिंग चैन आ गई है जी, ये रूले आ गए, ये दूसरा रूला आ गया, ये घिस गए हैं जिसकी वजह से आवाज़ करना शुरू हो गए हैं जी। बाइक का हम मोबाइल निकाल रहे हैं। हम बाइक की टोनिंग भी कर रहे हैं, इसलिए इसका पिछला व्हील खोल रहे हैं और इसकी चैन को, इसके व्हील को अंदर से साफ़ करेंगे। इसके ब्रेक शू चेक करेंगे, मुकम्मल ट्यूनिंग भी कर रहे हैं, इसकी टाइमिंग चैन तब्दील कर रहे हैं। दोस्तों, बाइक में हम होंडा का जेनुइन इंजन ऑयल इस्तेमाल करेंगे। इंशाल्लाह बाइक की एवरेज ठीक आ जाएगी। ये है जी मैग्नेट प्लेट। इस मैग्नेट प्लेट की हम सील भी नहीं डालेंगे, उसकी रिंग भी नहीं डालेंगे, ताकि ये मोबाइल यहाँ से लीक ना हो। ये हम क्राउन कंपनी की टाइमिंग चैन इस्तेमाल कर रहे हैं जी, क्योंकि ये टाइमिंग चैन थोड़ी सस्ती है। होंडा की टाइमिंग चैन थोड़ी सी महंगी है, तो गाड़ी का जो मालिक है वो कहता है जी क्राउन की डालें, तो इस तरीके से हम टाइमिंग चैन नहीं डाल रहे हैं जी। हमने बाइक के चैन ग्राजी को अच्छी तरह साफ़ कर दिया है। अब इसको मोबाइल और ग्रीस लगा रहे हैं और दूसरी साइड पे इसकी टाइमिंग चैन को हम सेट कर रहे हैं जी। अगर टाइमिंग चैन लाइन में सेट ना हो तो ये लाइन ख़राब होने की वजह से आवाज़ करना फिर शुरू कर देती है, इसलिए इसको बड़े ध्यान से फिट करना पड़ता है। अब हम इसके रूले नहीं डालें जी। ये होता है जी लिफ्टर राड। इस लिफ्टर राड को भी हम तब्दील कर रहे हैं, मुकम्मल किट को हम चेंज कर रहे हैं ताकि बाद में कोई मसला ना हो। अगर हम अकेली टाइमिंग चैन डाल देंगे और लिफ्टर राड नहीं डालेंगे और रूले नहीं डालेंगे तो ये रूले आवाज़ करना शुरू कर देंगे, इसलिए हम मुकम्मल किट को नहीं डाल रहे हैं जी। तो सारे हिस्सों को अच्छी तरह वाश करेंगे ताकि लीकिंग सारी मोबाइल सारा ख़त्म हो जाए। दोस्तों, हमने मैग्नेट की सील नहीं डाल दी है जी। अब मैग्नेट प्लेट के बोल्ट को हम अच्छी तरह टाइट कर रहे हैं ताकि मोबाइल यहाँ से लीक ना हो और किसी तरह की कोई लीकेज ना हो, मोबाइल इंजन में से कम ना हो।
दोस्तों अब हम ड्रिल मशीन की मदद से इसके हेड को और इसके सिलेंडर को साफ़ कर रहे हैं, इसके पिस्टन वाली जगह को साफ़ कर रहे हैं, इसके पिस्टन को साफ़ कर रहे हैं ताकि इसका सारा गंद इसको साफ़ कर दें और इसको दोबारा अच्छी तरीके से फिट कर दें ताकि ये लीकिंग दोबारा ना हो, इसका हेड का जैन दोबारा लीक ना हो। दोस्तों ये है जी बाइक का पुराना एयर फ़िल्टर जो बंद हो चुका है और ये है जी न्यू होंडा कंपनी का जेन्युइन एयर फ़िल्टर। अब हम नया एयर फ़िल्टर डालेंगे। बाइक के मैग्नेट को हम अच्छी तरह पुलर की मदद से टाइट कर रहे हैं। दोस्तों हमने बाइक के फ्रेम को अच्छी तरह साफ़ कर दिया जी, इसके मडगार्ड को, इसके फ्रेम को अंदर से बाहर से सारा अच्छी तरह साफ़ कर दिया है। अब हम हेड का जैन नया डाल रहे हैं जी और इस ध्यान से बताएंगे कि ये दोबारा लीक ना हो। दोस्तों अभी हमने बाइक की टाइमिंग चेंज कर दी है जी और इसका हेड का जैन नया डाल दिया है। अब इसकी ट्यूनिंग मुकम्मल करेंगे। बाइक का कार्बोरेटर हमने खोल लिया है, इसको अच्छी तरह वॉश करेंगे। हमने इस बाइक का पुराना इंजन ऑयल पहले निकाल लिया था, अब नया इंजन ऑयल होंडा कंपनी का इसमें डाल रहे हैं जी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो काइंडली हमारे वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों बाइक की ट्यूनिंग मुकम्मल हमने कर ली है। आप बाइक का पेट्रोल सेट कर रहे हैं, इसकी रेस को और इसके स्लो सिस्टम को सेट कर रहे हैं इस मीटर से। बाइक की ट्यूनिंग हमने मुकम्मल कर ली है जी। इसके सारे नट बोल्ट चेक कर लिए हैं, मुकम्मल सर्विस हो गई है। इसका ऑयल चेंज हो गया, आप चेक कर रहे हैं। इसकी टाइमिंग चेन की आवाज़ बिल्कुल नहीं आ रही, इसका साउंड बिल्कुल क्लियर है जी। वीडियो एंड तक देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।